In the bouquet of thoughts, methinks it fair to plod onwards. Henceforth my languid feet go on. Ere thou conductest mourners' views, thou play this world on living spawn. I tamed by self-interests lose the rest a boon bestower's sake, where self-denials lose constraints of grief with its virtuous whack. Why makers scream, this man has gone far off the sway of nature's lilt, and stoops behind the navy stacks that lead his dome where bust is built. मेरा विचार है कि कविता पथ पर मेरा परिश्रम करना ही श्रेयस्कर होगा। यहीं से मेरे शिथिल पैर आगे बढ़ते हैं, अथवा जीवधारियों के प्यादों से इस संसार के खेल को खेलने वाले आप इस विलापी के विचारों का संवहन करते हैं। मैं अपने स्वार्थ के वशीभूत होकर के अपने सुख और चैन को खो देता हूँ, जो कि दाताओं के लिए एक वरदान है, क्योंकि स्वार्थ रहित व्यवहार दुख के बंधनों को अपने सदाचारी आघात से ढीला कर देता है। ऐसा क्यों है? ईश्वर का सबसे कीमती उपहार मनुष्य प्रकृति के नियमों के विपरीत दुष्टतापूर्ण चातुरी के अधीन होकर अपनी बर्बादी के रास्ते पर चल पड़ा है। Here, candid tengues do the same, that hammer hardly every skull, and poison taste of selfishness uphold the keepsake gone to lull. They themselves neither stir up nor have touch on feelings of unearth others. I for my virtue's sake retrace, O save from stratagem of colors. My gaiety lies no more in wealth, in depth of real suncheeks that roll. She stills in total contentment, and lick the woes of sinless soul. From starry spores thou pour over us, we hoodwink working speaking train. For her that fond is casual not, and speaker's lust would ever remain. यहाँ छलपूर्ण मीठी बातें कठोरता से सबके मस्तिष्क पर आघात कर रही हैं, और स्वार्थ के विषमय स्वाद ने मनुष्य के स्मरणार्थक चिन्ह मानवता को शून्य कर दिया। वे न तो खुद जागरणावस्था में आते हैं, न ही किसी को जागृत करते हैं। मैं अपने सदाचरण के लिए पुनः अपने मार्ग पर चलता हूँ, अतः मुझे सांसारिक प्रपंचों से बचाइए। मेरी खुशी धन में नहीं, बल्कि गालों पर लुढ़कते हुए असुर सरिता की गहराई में किसी पवित्र आत्मा के दुखों का समन करती हुई शांत संतुष्टि में है। ऊपर तारों के छिद्रों से आप हमारा अध्ययन करते हैं कि हम सब कैसे अपनी आत्मा एवं शरीर दोनों को उनके सांसारिक सुख एवं मरणशीलता को शाश्वत एवं अमरता समझकर धोखा दे रहे हैं। लॉर्ड, thou hast made this world desired by seekers, discontented fires, a garden true, that's death no doubt, delight that all salvation tries. The entire phenomenon of being or not being, evermore art thou. Show us of godly river Maya thou, with two ways out, to life and the dying. Here life is martyr, elusive state, unto nurture it go fast, but death everlasting ends our wills, and pride that life its eyes may cast. हे प्रभु, आपने असंसार जिज्ञासुओं के असंतुष्ट भावनाओं के साधन से ही बनाया है, जहाँ पर मृत्यु निसंदेह एक वरदान है जिसका आनंद मुमुक्षुगण प्राप्त करते हैं। आप सर्वदा होने अथवा न होने की संपूर्ण घटनाएं हैं, और माया रूपी ब्रह्म सरिता के ऐसे उद्गम हैं जिसके दो निर्गमन, एक जीवन की तरफ
और दूसरा मृत्यु की दिशा में सदा प्रवाहमान है। यहाँ जीवन एक मायामय, मर्त्य एवं असत्य की स्थिति है जिसका पोषण अहंकार करता है, किंतु मृत्यु एक शाश्वत तथ्य है जो हमारी इच्छाओं और अभिमान का अंत कर देती है, ताकि हम सदा अर्थात जीवन की स्थिति प्राप्त कर सकें। Then I see cold, ruthless and wound, this omnipotent death do choose, and deadening one, that's life so called, impostor over winning lose. Our lives day by day we see, undone by every minute that pass, or else it die, but death doth grip by superseding mortal loss. The sigh of day is not but thou, or ball so great of earth we see, thou art all clarities o hid, no one there seer but thou be. यहाँ छद्ममय, अहंकारमय तथा मृत्युमय वह स्थिति जो तथाकथित जीवन कहलाती है, उसका मोह एवं बर्फ के समान ठंडी, निर्दयी तथा रपटीली मृत्यु का भय दोनों ही त्याग करने के योग्य है। अपने जीवन को हम प्रतिदिन प्रतिक्षण नष्ट होते हुए पाते हैं। दूसरे शब्दों में हम प्रतिक्षण मृत्यु को प्राप्त होते हैं। मृत्यु पार्थिव क्षति को आगे करके हमारे जीवन को हस्तगत कर लेती है। हमारे दर्शन में यह जो दिन की आँख, सूर्य और हमारा बृहन निवास स्थूल एवं गोल पृथ्वी है, वह कोई और नहीं बल्कि आप ही हैं। हे अदृश्य प्रभु, आप ही समस्त दृष्ट वस्तुओं की स्पष्टताएं हैं और उन्हें देखने वाला भी और कोई नहीं बल्कि आप ही हैं। All pleasures, fear and mind content and pains, conflicts, bloodsheds prevail. Thou find thy trends alive in shades that move to do, to get and to fail. This trio seasons best in names, omniscient, generator great, supreme protector, end of all. To will, to fill, to kill the trait, thou dost in talents hold the wise, and act the fool in stupid's mind. O defunct ways of tyrants rule, and lightsome love in hearts so kind. Impalpable occupier, live inner bodies from within, be they movables or all fixed, all eye thou but see thy din. जब संसार में कष्ट, झगड़े और खून खराबा प्रबल हो रहे हों, उस समय भी संतुष्ट मस्तिष्क में सभी सुखों का प्रवाह करने वाले महान ईश्वर के द्वारा नैराश्यपूर्ण जीवन में आगे बढ़ना, प्राप्त करना और असफल हो जाने की अभिमुखता अस्तित्ववान रहती है। हे सर्वज्ञ प्रभु, यह त्रयी जो सर्वश्रेष्ठ जनक, योग्यतम संरक्षक और सबका अंत करने वाले के रूप में इच्छा करना, उसे पूर्ण करना और फिर आभास का अंत कर देना आप पर सबसे उचित अवस्थित जान पड़ती है। हे प्रभु, आप विद्वत जनों में विद्वता एवं मूर्खों में मूर्खता के रूप में विद्यमान होते हैं। आप तानाशाहों में उनके मृन्मूल्य आधारित शासन और दयालु हृदय वालों के दिल में चपल मृदु प्यार के रूप में विद्यमान होते हैं। आप अदृश्य रूप से समस्त विश्व में विद्यमान रहते हुए अंतर्भूत रूप से समस्त प्राणी घट को जीवन प्रदान करते हैं, चाहे गति करने वाले हों अथवा स्थिर रूप से रहने वाले प्राणी ही क्यों न हों। आप सर्वद्रष्टा के रूप में अपनी सृष्टि के कोलाहल को अवलोकित करते हैं। O pains fixed from invigolement, piercing still in craving hearts, thou falsifying views ugly, by freed the charm that ever thoughts. All things are thou, and all leisures, all activities, and their returns. Now teast here, good or bad to be, destined all fames frisk on their turns. My fingers itch to play this rook, but I am not my fingers' god.
Some invisible adherer laughs himself from clay of filmy cord. लोभ के द्वारा निर्धारित कष्ट जो अब भी लोभियों के हृदय में विद्ध हो रहे हैं, उनके दुख स्वरूप आप ही हैं। हे परमानंद स्वरूप ईश्वर, मुक्त जनों के द्वारा मोह के मिथ्या हो चुके विचार भी आप ही हैं, जो विचलित करने वाला है। संसार की सभी योग्यताएं और सभी कुछ आप ही हैं। सभी प्रकार के कर्म और उनके द्वारा निर्धारित फलाफल आप ही हैं। यहाँ पर अच्छा या बुरा कहने जैसा कुछ भी नहीं है। आपके द्वारा निर्दिष्ट सभी सांसारिक रचनाएं अपने समय पर अपने कर्मानुसार नर्तन करती हैं। भाग्य का यह दाव खेलने के लिए मेरी अंगुलियां मचल रही हैं, परंतु हे ईश्वर, मैं अपनी अंगुलियां नहीं हूँ। कोई एक अदृश्य और सर्वदा मेरे साथ रहने वाला अपने आप का मेरी मृदमय झीली पट्टिका की कोठरी से विच्छेदन कर रहा है। This world will seek and seek and seek. Its goal will flow and flow and flow, and it will be where it was first by casting slough of heartier slow. And thus, in game of hide and seek, one astral upper hand assures of puppets dancing on his tune by instigators' formal force. This nature holds control over us. Its mighty cinctures keep us tight, and whenever we go past its rule, it straightens us with painful sight. In too much room of God's events, lo, where is dearth of paining pricks? All things are good, or all things bad, these all concern with mental flicks. यह संसार बार बार लगातार अपनी खोज में आगे बढ़ता रहेगा और उसके लक्ष्य लगातार आगे की तरफ सरकते रहेंगे। यह संसार अपने अहंकार की केचुल को धीरे धीरे छोड़ता हुआ अपने आप को उसी स्थान पर पाएगा जहाँ पर वह पहले था। और इस प्रकार से इस लुका छिपी के खेल में सदा उच्चस्थ पारलौकिक हाथ वाला अकेला परमात्मा अपने इशारों पर कठपुतली संसार को अपनी नियत शक्ति से नाचने के लिए बाध्य करता रहेगा। यह प्रकृति हम सभी के ऊपर नियंत्रण रखती है। इसके शक्तिशाली शिकंजे हमें अपने बस में रखते हैं, और जब कभी भी हम इसके विरुद्ध आचरण करते हैं तो यह बड़े विनाशक रूप में हमें सीधे रास्ते पर लाती है। देखो, ईश्वरीय घटनाओं से भरे हुए इस विस्तृत संसार में चुभने वाले कष्टों का अकाल किधर है? अर्थात नहीं है। अपने अपने अर्थों में सभी बातें अच्छी या बुरी हैं। इनका संबंध मानसिक दिशा निर्देश से है।